चलते चलते काफ़ी अंदर आ गए। इस आज हम लोग जा रहे हैं एक वाटरफॉल में, जो कि यहाँ से 72 किलोमीटर है। 1 सेकेंड, मैं यहाँ से बात करता हूँ, दिखाई नहीं दे रहा है। तो देखते हैं वहाँ पे जाके कैसा लग रहा है। मेरे वीडियो को देखते रहिएगा और आगे का वीडियो अभी देखते हैं, शुरू करते हैं। बाय बाय मेरे दोस्तों, सारस कोना से हम लोग गुजर रहे हैं। यहीं से मैं आया हूँ और अभी देखते हैं यहाँ से करीबन 70 किलोमीटर दिखा रहा है वाटरफॉल को। तो देखते हैं वहाँ का नज़ारा कैसा है। तो रास्ते में ऐसे ही कहीं कहीं अगर अच्छे से देखें तो मैं आपको जरूर देखो यार, चारों तरफ हरा भरा पेड़। बताओ अभी हम लोग जाएंगे लेफ्ट साइड। बारिश हुआ तो देख सकते हो, टेम्पो भी दिखते पहले तो ना राइट टर्न मारेंगे। अभी राइट टर्न मार के सीधा जाना है हम लोग को बारीपदा। तो ये रोड जो जाता है ये जाएगा बारीपदा। पानी में थोड़ा डर लगता है। Slight right. Turn right. Turn right. तो GPS ने मुझे आदेश दे दिया है कि एक भैंस लोगों का भीड़ लग रहा है। देख रहे हैं ये पहाड़ी, इसी पहाड़ के नीचे हम लोग अभी घूम के आए हैं। देख सकते हैं अभी हम लोग पहुँचे भी नहीं हैं, चल के जा रहे हैं। गाड़ी का सफ़र ख़त्म हुआ अभी, चल के वो भी उतनी से रोड नहीं है, रास्ता है। गाड़ी उधर पीछे छोड़ दिए और हम चले वाटरफॉल देखने। पता नहीं कितना दूर है। ये देखो पत्थर चलते काफी अंदर आ गए। ठीक है ना। देखो यार, तुम्हारा भाई कितना मेहनत कर रहा है, क्या चढ़ाई है। नजारे तो देखो, धुआं है। गर्मी में पागल हो रहा है। हाँ चलो, और ऊपर चढ़ा नहीं जा सकता। अभी हम लोग रिटर्न उतर रहे हैं। सांस फूल गया यार।
और हम दोनों ही हैं, इसलिए चलो तो फिर नेक्स्ट मिलते हैं बाद में।